आज पाकिस्तान में यौम सोग है। आज पाकिस्तान टीम तकरीबन ऑफिशियली जो है वो वर्ल्ड कप से बाहर हो जाएगी। फ्लोरिडा में इस वक्त सुबह का टाइम हो चुका है और वहाँ पर मुसलसल जो है वो बारिश है और थंडरस्टॉर्म की भी प्रिडिक्शन है और पूरा दिन यही सूरत हाल रहेगी। और पॉसिबल ही नहीं है कि आयरलैंड का और यूएसए का आज का मैच हो जाए। तो दोनों टीमों को एक एक पॉइंट मिलेगा और इस तरीके से यूएसए जो है वो पाकिस्तान से पॉइंट्स पे आगे बढ़ जाएगी और अपने मैचेस में मतलब वो 5 पॉइंट के साथ सुपर 8 के लिए क्वालिफाई कर जाएगी और इस तरीके से पाकिस्तान टीम बाहर हो जाएगी। मौसम से ज़्यादा उम्मीद रखनी नहीं चाहिए क्योंकि वहाँ का जो वेदर प्रिडिक्शन है उसके मुताबिक थंडरस्टॉर्म भी है। 24-25 मिलीमीटर जो है बारिश भी बताई हुई है। रात से जो है बारिश का सिलसिला जारी है और अब तक बारिश हो रही है और दिन भर इस बारिश का जो सिलसिला है वो कंटिन्यू रहेगा और ये मैच पॉसिबल नहीं होगा। सुबह मैंने एक वीडियो बनाई थी और आपको बताया था कि मौसम की यही सूरत हाल है और वैसा ही हुआ है और वही जो चीज़ें प्रिडिक्ट की गई थी वेदर की, जो महकमा मौसमियात है यूएसए का, उसी के मुताबिक जो है वो अभी तक चीज़ें चल रही हैं और अभी तक जो है वो बारिश हो रही है। कभी कम हो जाती है, कभी तेज़ हो जाती है और सिलसिला यूं ही जो है वो चलता रहता है। आज यकीनी तौर पर जैसे कि मैंने वीडियो के आगाज़ में कहा कि यौम सोग है। पाकिस्तान की क्रिकेट आज बहुत पीछे चली गई है। मतलब और जो सर्जरी की बातें हो रही थी, जो बड़े ऑपरेशन की बातें हो रही थी, अब मेरा ख्याल है वक्त आ चुका है। लेकिन अगर ये आपने डॉक्टर वहाब रियाज की सजेशन के ऊपर, उनकी रिकमेंडेशन के ऊपर ऑपरेशन किया तो इस ऑपरेशन को फ्लॉप होने से कोई नहीं बचा सकता। ये तारीख का फ्लॉप तरीन ऑपरेशन होगा और जैसे मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि वहाब रियाज के मशवरों के ऊपर आप चले तो फिर कहानी खत्म हो जाएगी क्योंकि वहाब रियाज वो शख्स है जिसका कोई असूल नहीं है। जिस शख्स का कोई असूल ना हो ना, जिंदगी में कोई रूल ना हो उसने बनाया हो, किसी कानून के तहत वो चलता ना हो, जो शख्स एक हफ्ता पहले, 1.5 हफ्ता पहले पैसों के लिए बाबर आजम को बुरा भला कहता हो और वही शख्स 15 दिन के बाद, 20 दिन के बाद जो है वो पैसे लेकर उसी बाबर आजम की तारीफ करने पर मजबूर हो जाए, उस शख्स की बातों पर एतमाद नहीं करना चाहिए। ये गलती ज़का अशरफ ने भी की है, ये गलती मोहसिन नकवी साहब भी कर रहे हैं। तो ऑपरेशन का सबसे पहले वो कहते हैं ना कि सामान मंगवा लो। जो ऑपरेशन थिएटर में जाने की तैयारी होती है, बेहोशी का इंजेक्शन लगाया जाता है, दीगर चीज़ें की जाती हैं, तो सबसे पहला जो सामान आपने चीज़ मंगवानी, जो कुछ तैयारी करनी है ना डॉक्टर से, तो पहली तैयारी ये करनी कि आपने वहाब रियाज को बोलना है बेटा तुम तो बाहर जाओ ना, पीसीबी में अब तुम्हारा काम नहीं है। उसके बाद आप अगर किसी ऑपरेशन की तरफ जाते हैं तो चाहे वो भी पता नहीं है, मुझे नहीं लगता कि इस मुल्क में ऑपरेशन बराए नाम होते हैं और ऑपरेशन होते हैं अपनों को बचाने के लिए, दूसरों को जो है ना दबोचने के लिए। खैर, आज के ऊपर अगर वापस आते हैं, देखते हैं ये ऑपरेशन बात की कहानी है ना। आज के ऊपर वापस आते हैं तो आज यार यकीन माने दिल जो है ना बड़ा उदास है और अफसोस हो रहा है कि पाकिस्तान टीम जो है वो पीछे रह गई है और यूएसए जो है वो आगे जा रहा है। अब लोग कहेंगे कि यार वेदर वेदर वेदर, अबे वेदर की ऐसी की तैसी। आप यूएसए से हारे हो, आप इंडिया से हारे हो, दोनों मैचेस लगभग आप जीते हुए थे, लेकिन आपका वो चौड़ापन, वो शशके आपके, वो चीज़ें आपकी, वो टैके ख़त्म नहीं हो रहे थे। तो जब इस कदर आप कॉलर खड़े होते हैं ना तो फिर खेलने वाले आप पे कॉलर जो है ज़मीन से लगा देते हैं। और यकीन माने आज बहुत अरसे के बाद, लंबे अरसे के बाद पाकिस्तान में कहता हूँ इससे बदतर दिन, इससे बुरा दिन नहीं हो सकता था जो आज का दिन हमें देखना पड़ रहा है। वहाँ पर सुबह का वक्त है, वहाँ जब जैसे मैच का वक्त शुरू होगा उसके बाद जो कहानी शुरू होगी और ऑफिशियली जो है वो उसके बाद जो है मैच कंटिन्यू तो नहीं होगा। एक एक पॉइंट मिलेगा और एक एक पॉइंट मिलने के बाद ही पाकिस्तान टीम का जो है वो कहानी खत्म हो जाएगी, दी एंड हो जाएगी, स्टोरी जो है वो इनकी अख्ताम पजीर हो जाएगी और फिर एक फेयरवेल मैच मिलेगा कुछ खिलाड़ियों को 16 तारीख का, जो कि पाकिस्तान और आयरलैंड के दरमियान होगा अगर बारिश वहाँ भी ना हुई। और अगर बारिश वहाँ होगी तो फेयरवेल मैच भी नहीं मिलेगा और खिलाड़ी जो है वो ऐसे ही वापस जो वतन आएंगे और उसके बाद फिर उसकी क्या कहानी बनती है, कौन कौन उस ऑपरेशन की जद में आता है, ये तो कहानी बाद में पता चलेगी। लेकिन आज वाकई में आज यौम सोग है और आज क्रिकेट का मातम का दिन है।